नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका द टेक प्रो में। और आज की वीडियो में हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग और फील लेंगे एक मैकेनिकल कीबोर्ड की। एचपी की तरफ से आने वाला GK100 मैकेनिकल कीबोर्ड है और 100% मैकेनिकल है, ऐसा कंपनी ने क्लेम किया है। बाकी क्वालिटी कैसी है और ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसी है वो आपको वीडियो में आगे पता चल जाएगी। लेकिन फिलहाल जो है अनबॉक्सिंग से शुरू करते हैं और मैं आपके साथ शेयर करूंगा अपना एक्सपीरियंस एक मैकेनिकल कीबोर्ड का, क्योंकि इससे पहले मैं भी मेम्ब्रेन ही यूज कर रहा था। मेम्ब्रेन कीबोर्ड, दो कैटेगरी होती है यहाँ पर कीबोर्ड्स में, मेम्ब्रेन और आपका मैकेनिकल। तो इनके बीच क्या डिफरेंस है उसके लिए एक सेपरेट वीडियो लेकर आऊंगा, जल्दी आने वाली है, ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। बट फिलहाल एक मैकेनिकल कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग और अपना एक्सपीरियंस। ये है अमेजोन की पैकिंग और मैंने एक्सपेक्ट किया था कि अमेजोन की जो पॉलीबैग वाली पैकिंग है इसके अंदर मुझे एक बॉक्स वाली पैकिंग मिलेगी और उसके अंदर मुझे एचपी का ये गेमिंग कीबोर्ड मिलेगा, बट ऐसा नहीं हुआ। कोई नहीं, चलिए इसे ओपन करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये है एचपी की तरफ से मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड GK100। फुल मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है, लेकिन यहाँ पर एक चीज है जो मैं आपको आगे बताऊंगा। कई सारे कीबोर्ड ऐसे अवेलेबल हैं जो आपको मैकेनिकल फील देंगे, लेकिन वो मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं होते, वो नॉर्मल आपके मेम्ब्रेन कीबोर्ड होते हैं, लेकिन उनकी कीज वगैरह कुछ इस तरीके का आपको मैकेनिकल वाला फील दे सकती हैं। तो ऐसा थोड़ी जो सील है वो मुझे ऐसा लगा कि टेम्पर्ड है या किसी ने खोला हो या ऐसा कुछ, लेकिन वही है कि ओपन करने के बाद ही एक्चुअल में पता चलेगा, क्योंकि बॉक्स वगैरह की जो कंडीशन थी वो भी बाहर से थोड़ा ऐसे ही थी, साइड से ऐसा लग रहा था कि उठापटक हुई है। तो ये जो है दोस्तों, ये ब्लू स्विचेस वाला है, जिसमें इसमें कई कैटेगरी होती है, ब्लू है, ब्राउन है, रेड है, इस तरीके की कोई कैटेगरी होती है। और इसमें हर एक जो पार्ट है की का वो इंडिविजुअल परफॉर्म करता है। स्प्रिंग भी है, प्लास्टिक के पार्ट्स भी हैं। तो ये है, इसमें आपको स्ट्रॉन्ग क्लिक फीडबैक मिलता है। मैकेनिकल कीबोर्ड की जो फील है वो अलग होती है, वो भी मैं आपको सुनाऊंगा। कुछ एक चीज़ें हैं, जैसे फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है, 15 मिलियन की लाइफ है, इसमें हाइट एडजस्टमेंट है, आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, और मैकेनिकल स्विचेस दिए हुए हैं जो कि मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड से पता चल ही जाता है। बाकी तो बॉक्स पे यही है। चलिए इसको ओपन कर लेते हैं। और ओवरऑल जो फीलिंग है इसको ओपन करने के बाद, मतलब वो काफ़ी अच्छी है। फ्रंट में ही आपको एचपी का बड़ा सा लोगो मिल जाता है पैकिंग के ऊपर। साइड में अच्छा सा इन्होंने जो फॉर्म वगैरह रखा हुआ है जिससे कि उस पर प्रेशर ना पड़े कीबोर्ड पे। और कीबोर्ड के वेट की अगर मैं बात करूं, कुछ 700-800 ग्राम के आसपास होगा वेट इसका। केबल है और बाकी बॉक्स में एक्स्ट्रा कुछ नहीं है। तो ये है हमारा मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का। कीज़ काफ़ी अच्छी हैं, एक्स्ट्रा स्पेस नहीं है, और फ़ॉन्ट काफ़ी बड़ा है, मीन्स इजीली विजिबल है फ़ॉन्ट। और बैकलिट कीबोर्ड है, तो इंडिविजुअल जो की है उसमें लाइट आपको दिखाई देगी, जो मैं आपको दिखाऊंगा। और साउंड जो है वो भी काफ़ी अच्छा है। कुछ मैनुअल्स हैं एचपी की तरफ से, जिनको आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, जिसमें वारंटी कार्ड वगैरह भी होता है, बट आपके जो बिल है, इनवॉइस कॉपी जो है उससे कम हो जाता है। एक प्लास्टिक की भी इसमें आपको मिल जाती है, जिससे आप कीबोर्ड की कीज़ को रिमूव कर सकते हैं। वो भी मैं आपको आगे वीडियो में दिखाऊंगा कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं, ये मेरे पास HP का मैकेनिकल कीबोर्ड है और यहाँ पर फंक्शन की दी गई है। ये पेज अप एंड डाउन है और बहुत ही सही सा इफेक्ट आ रहा है यहाँ पर।
और अगर मैं बात करूं वेट की तो दोस्तों लगभग इसका मतलब 700-800 ग्राम के आसपास वेट होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे ना ये जो इन्होंने ये जो प्लेट दी है ये वाली, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये जो प्लेटिंग है ये मेटल की है और ऊपर ही आपको विजिबल स्क्रूज दिख जाएंगे। तो ये मेटल है जो इन्होंने यूज किया है। ये जो पार्ट है ये प्लास्टिक है। ये वाला जो टॉप पे पार्ट दिया है ये दिया है आपको मेटल का, और मैकेनिकल कीबोर्ड है। कितनी सही साउंड आती है ना। मैकेनिकल मेम्ब्रेन कीबोर्ड में मैकेनिकल अब ज्यादा प्रेफर होने लगा है, बट रेशो की अगर मैं बात करूं या मैं परसेंटेज की बात करूं कि सबसे ज्यादा कौन सा यूज होता है, तो अभी भी वर्ल्ड वाइड सबसे ज्यादा मेम्ब्रेन ही यूज होता है, क्योंकि मैकेनिकल जो कीबोर्ड है वो कुछ सिलेक्टिव लोगों को ही पसंद आता है। क्योंकि पहली बात तो ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड के कंपैरिजन में थोड़े कॉस्टली होते हैं। फिर अगर आप गेमर हैं या फिर आपका टाइपिंग का काम ज्यादा है और आप फील लेना चाहते हैं, मींस मैकेनिकल कीबोर्ड इज ऑल अबाउट फील, ड्यूरेबिलिटी एंड क्वालिटी। तो फील लेना चाहते हैं तो आपको पैसे खर्च करने पड़ेंगे, लेकिन अगर आप काम निकालना चाहते हैं तो यहाँ पर दो चीजें हैं, जरूरत और चॉइस। अगर आपकी जरूरत है कीबोर्ड की, आपको अर्जेंटली चाहिए तो 200-300 रुपए में भी आ जाता है, और अगर आपको एक फील लेनी है तो फिर आप मैकेनिकल कीबोर्ड परचेज कर सकते हैं। और मैकेनिकल कीबोर्ड भी आपको 1000-1200 से स्टार्ट हो जाते हैं। कुछ एक कंपनी है जो प्रोवाइड करा रही है, बट जैसा कि आप लोग जानते हैं कि HP एक ट्रस्टेड ब्रांड है, और ट्रस्टेड ब्रांड से चीज़ खरीदने का फ़ायदा ये होता है कि आपको वारंटी क्लेम करने में इशू नहीं होता, आपको सर्विसेज अच्छी मिल जाती है, आपको ड्यूरेबिलिटी मिलती है, तो वो चीज़ है। बाकी इसका जो इफेक्ट है वो चेंज करके देखते हैं। तो ये वाला इफेक्ट आ गया। फंक्शन की आपको प्रेस करनी है, उसके साथ साथ आपको पेज डाउन की प्रेस करनी है, तो ये दूसरा इसका इफेक्ट आ गया। तो ये इफेक्ट है। फिर उसके बाद आप ये कर सकते हैं, ये वाला इफेक्ट आपको मिल जाता है, देखिए क्लियरली आपको दिख रहा होगा फिलहाल। तो ये इफेक्ट है, और ये कंटिन्यूसली ऐसे चला ही रहता है, मतलब ये चलता ही रहता है ऐसे। तो ये वाला मुझे थोड़ा सही लगता है, मतलब एक बार सारी कीज ऑफ हो जाए फिर ऑन हो, वो वाला मुझे सही नहीं लगता, बट थोड़ा सा चलता रहे वो ठीक लगता है। ये है जिसमें आपकी रैंडम कीज जो है वो हाईलाइट होंगी। तो फंक्शन पेज अप और पेज डाउन से आप जो है जो इफेक्ट जो है चेंज कर सकते हो। तो दोस्तों अभी तक तो मुझे 4-5 इफेक्ट ही मिले हैं, और मतलब ठीक है वो जो इफेक्ट है, क्वालिटी अच्छी है। बाकी टाइपिंग का जो मजा है वो आपको मैकेनिकल कीबोर्ड में आने वाला है। अब बेसिकली यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं अभी ये जो की है वो रिमूव करके आपको दिखाऊंगा। आप की कैप रिमूव कर सकते हैं, आप की कैप चेंज भी कर सकते हैं। आप लोगों ने देखा होगा Amazon वगैरह पे ना की कैप आती हैं, अगर आप इसे और ज्यादा कस्टमाइज करना चाहते हैं तो आप पॉसिबली कर सकते हैं। अभी की कैप रिमूव करेंगे। और दोस्तों एक चीज बताना चाहूंगा कि यहाँ पर ना कैटेगरी होती है। अगर मैं बात करूं, जैसे बॉक्स पर भी लिखा हुआ है यहाँ पर, तो अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर लिखा होता है ब्लू स्विचेस, इसमें कैटेगरी आती है, ग्रे है, ब्राउन है, कुछ एक कैटेगरीज हैं, उसके ऊपर भी बनाएंगे वीडियो। बट फिलहाल जो है ये ब्लू कैटेगरी में आता है। इसमें स्प्रिंग है, बीच में आपके प्लास्टिक के ही पूरे कंपोनेंट होते हैं, तो इस तरीके से ये बना होता है। तो ये है हाउ दिस इज हाउ इट विल वर्क। तो मैं अभी जो है इसके साथ एक की भी आती है, बेसिकली प्लास्टिक की ही है, लेकिन इससे होता क्या है कि जो की है वो आप रिमूव कर सकते हैं। चलिए की मैं आपको रिमूव करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये की जो है मैंने रिमूव करी है, और इसके बाद आपको जो फील है वो ये वाली मिलेगी। ये देखिए यहाँ पर ब्लू कलर का जो स्विच है वो यूज किया गया है, तो ये जो है इस तरीके से ये काम करता है। अब मैकेनिकल कीबोर्ड में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको फीडबैक मिलता है जब भी आप की प्रेस करते हैं।
बहुत सारे ऐसे कीबोर्ड हैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड जो बहुत ही स्लीक से स्लिम से होते हैं, तो वहां पर जब की प्रेस होती है तो आपको पता नहीं चलता कि एक्चुअल में की प्रेस हुई है या नहीं, आपको स्क्रीन की तरफ डेफिनेटली देखना पड़ता है। बट यहाँ पर की प्रेस होने पे आपको एक साउंड ये प्रोड्यूस करता है, तो की प्रेस होने पे साउंड प्रोड्यूस करता है जिससे कि आपको पता चल जाता है कि ये की जो है प्रेस हो चुकी है। तो मैकेनिकल कीबोर्ड का सबसे बड़ा फायदा ये है। तो ये ऑल्ट की मैंने रिमूव की है। जितनी भी कीबोर्ड पे की होती है उतनी ही कीज आपको कस्टमाइज्ड डिफरेंट कलर में डिफरेंट ग्राफिक्स में आपको मिल जाएगी अमेजोन पे, फ्लिपकार्ट या ऑफलाइन भी आप परचेज कर सकते हैं। अमेजोन के कुछ लिंक्स मैं आपको दे दूंगा, तो आप पूरी जो कीबोर्ड का जो लुक एंड फील है, अभी यहाँ पर जैसे बैकलाइट की है तो इनमें लाइट जलती है, तो ये आप चेंज कर सकते हैं। और कई सारी आती हैं जिनको आप इन फ्यूचर चेंज कर सकते हैं। तो ये कस्टमाइजेशन आपको मिल जाती है मैकेनिकल कीबोर्ड में। अब ओवरऑल सारी चीज़ें हमने कवर कर ही ली हैं और कीबोर्ड काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसको यूज़ करते हैं, कुछ टाइम बाद फिर से एक्सपीरियंस इसका जो शेयर करेंगे ओवरऑल। बाकी इसका जो प्राइस है वो 2000 रुपीज़ है। सेल में शायद आपको थोड़ा बहुत कम मिल जाए जब सेल वगैरह आती है, बट मेरे को अर्जेंटली चाहिए था तो मुझे तो 2000 रुपीज़ का ही मिला है। बाकी आप लोग सेल का वेट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको मिल जाएगा सस्ता। बाकी इससे पहले जो मैंने यूज़ किया था वो जेब्रोनिक्स का था और स्टील की प्लेटिंग थी उसमें भी, लेकिन इसमें RGB जो है वो बॉटम में जलती थी, मतलब जो कीज थी वो बैकलाइट नहीं थी। बाकी ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड था और मैकेनिकल नहीं था, बट फील थोड़ी सी दे देता था। बट स्टिल अब इसकी कुछ कीज हैं वो ख़राब हो चुकी हैं, इसका ऑपरेशन बाद में करेंगे, बट फिलहाल HP का हमारे पास है। तो बस तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में HP की तरफ से GK100 कीबोर्ड। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सुझाव है, तो आप हमें बता सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि उनका रिप्लाई किया जाए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। जल्द मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए द टेक प्रो।